1 साल पहले Hear.com ने हमारे क्लिनिक को अप्रोच किया था अपने हीयरिंग एड्स रिकमेंड करने के लिए, लेकिन हमने उन्हें सीधा मना कर दिया कि बिना किसी गारंटी के हम अपने कस्टमर्स को कोई प्रोडक्ट रिकमेंड नहीं करेंगे। तब उन्होंने एक सिंपल रिक्वेस्ट की, बस आप अपने कस्टमर्स को इनका ट्रायल दे दीजिए, रिकमेंडेशन की ज़रूरत नहीं है। और आज मुझे मानना पड़ेगा, ये हीयरिंग एड्स एक गेम चेंजर हैं हीयरिंग टेक इंडस्ट्री में। मैंने खुद अपने कस्टमर्स के रिएक्शंस देखे हैं। जैसे ही उन्होंने इन्हें पहना, उन्हें तुरंत फ़र्क महसूस हुआ। यही नहीं, इसका साइज़, डिज़ाइन, क्लैरिटी सब कुछ एकदम कमाल का है। आज मैं अपने कस्टमर्स को सिर्फ इनका ट्रायल ही नहीं देता हूँ, बल्कि मैं इन्हें कॉन्फिडेंटली रिकमेंड करता हूँ। अगर आप भी कंफ्यूज हैं कि कौन से हीयरिंग एड्स चूज़ करें, तो Hear.com के जर्मन हीयरिंग एड्स का ट्रायल ज़रूर लें। बटन पे क्लिक करके अभी अपना ट्रायल बुक करें।